वेलकम टू स्टार फेमस। आज आप लोगों को दिखाएंगे कैसे कीपैड वाला फ़ोन में नंबर ब्लॉक लिस्ट हो जाती है। चलिए इस नंबर पे हमने ब्लॉक लिस्ट करते हैं। ऑप्शन में जाते हैं, इसके बाद डिलीट, सेव, कॉल, सेंड मैसेज, एडिट, ऐड टू ब्लॉक लिस्ट। ओके, हमने ब्लॉक लिस्ट सेव कर दिया। ओके ठीक है, तो इससे बाद इधर से निकलने का रास्ता क्या है। सेटिंग्स में जाते हैं, जाने के बाद फ़ोन सेटिंग्स के बाद कॉल सेटिंग्स के बाद ब्लैक लिस्ट। ओके, ब्लैक लिस्ट मोड और ब्लैक लिस्ट नंबर। ओके, इधर दिख रहा है उस नंबर। ओके, यहाँ से क्लियर करते हैं। ओके, सेव हो गया। फिर भी आप किसी नंबर को ब्लैक लिस्ट में आना चाहते हैं तो यहाँ से टाइप करके भी किसी नंबर को ब्लैक लिस्ट में आ भी सकते हैं। ओके, थैंक यू watching my video. Subscribe my channel, share this video. Okay.